हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आपके लिए वापस से एक न्यू लिरिक्स इफेक्ट व्हाट्सएप से सस्ता है। तो सबसे पहले अपना लाइक मोशन ओपन करें, उसके बाद एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करें, उसमें अपना सॉन्ग और फोटो को ऐड करें, उसके बाद फोटो को फिल स्क्रीन कर दे, फोटो पर क्लिक करें। इफेक्ट में जाए, एड इफेक्ट में जाने के बाद ब्लर के नीचे वाला ऑप्शन पर क्लिक करें, सिंपल स्टार फिल इफेक्ट में ऐड करें। उसके बाद पोजीशन में वाई पर क्लिक करें, एक प्लस आइकन स्टार्ट में, दूसरा वाला एंड में। उसके बाद सेकंड वाला प्लस आइकन पर उसे आप 1500 पर सेट कर दें, या अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं कितना हो जाने के बाद। सॉन्ग के मुताबिक लिरिक्स लिखना शुरू करें। इतना हो जाने के बाद मूवमेंट ट्रांसफॉर्म में जाके इसकी पोजीशन अपने हिसाब से सेट कर ले। उसके बाद इसकी साइज बढ़ाने के लिए टाइम के बाद इसके ऑप्शन पर क्लिक करें। उसके बाद इफेक्ट में जाने के बाद एड इफेक्ट में जाइए, मैट एंड मास्क की पर क्लिक करें, उसमें रेडियल वाइप इफेक्ट को ऐड करें। उसमें प्रोग्रेस में एक प्लस सेकंड स्टार्ट में, दूसरा वाला उससे थोड़ी देर जगह बाद, और थर्ड वाला एंड से थोड़ा दूर, और फोर्थ एंड में। उसके बाद स्टार्ट वाले प्लस आइकन पर इसे 360 डिग्री पर सेट कर दे, सेकंड वाले पर 0 और थर्ड वाले को भी 0 पर सेट कर दे। और फोर्थ वाले को 360 पर सेट कर दे। उसके बाद वापस से इफेक्ट में जाइए और ये स्टार एंगल को -23 पर सेट कर दे। उसके बाद यहाँ नीचे जाने पर CCW पर सेट कर दे और इसे 16 पर सेट कर दे। उसके बाद इफेक्ट में जाइए, एड इफेक्ट में जाने के बाद उसके बाद ड्राइंग एंड एड के नीचे के ऑप्शन पर क्लिक करें, उसमें नीचे जाने पर वेव वर्क इफेक्ट को ऐड करें। वेव वर्क इफेक्ट में फेस में आपको एक प्लस आइकन स्टार्ट में और एक प्लस आइकन एंड में ऐड करना है। उसके बाद स्टार्ट वाला प्लस आइकन पर फेस को 0 पर सेट कर दे और लास्ट वाले पर 4th पर सेट कर दे। उसके बाद मैग्नीट्यूड पर क्लिक करें, एक प्लस आइकन एंड में और एक प्लस आइकन स्टार्ट में। स्टार्ट वाला प्लस आइकन पर उसको 0 रहने देना है और एंड वाले पर 0.5 पर सेट कर दे। इतना हो जाने के बाद अब आप देख सकते हैं हमारा न्यू लिरिक्स इफेक्ट तैयार हो चुका है। तो अब आप इस लेयर को कॉपी कर लें और जहां आपका सेकंड लिरिक्स स्टार्टर है वहां पर पेस्ट कर दें। उसके बाद इसकी साइज प्लस आइकन के साथ बढ़ाने के लिए लेयर पर क्लिक करें, या टाइम के ऑप्शन पर क्लिक करें और फोर्थ वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिसके साथ वो प्लस आइकन के साथ इसकी साइज बढ़ जाएगी। लेयर पर क्लिक करें, एडिट टेक्स्ट में जाने के बाद टेक्स्ट को इरेज कर दें और सॉन्ग के मुताबिक जो टेक्स्ट आ रहा है वो लिख लें। अब यही सेम प्रोसेस यूज करके पूरे सॉन्ग का लिरिक्स लिख ले। अब आप देख सकते हैं हमने पूरे सॉन्ग का लिरिक्स लिख लिया है। तो अब हमारा न्यू लिरिक्स इफेक्ट व्हाट्सएप पर तैयार हो चुका है। तो अब आप इसे एक्सपोर्ट कर ले। Everything you never break apart, we move in no way to the sea.